हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। सो आज हमारे पास दो ऐसी बाइक हैं जो डेली कम्यूटिंग बाइक हैं और उनको माइलेज के लिए यूज़ किया जाता है। ऐसे लोग यूज़ करते हैं जिनको माइलेज ज़्यादा चाहिए होता है, बहुत ज़्यादा चलना होता है और कोई शौक़ नहीं होता है स्टंटिंग का या बाइक बहुत ज़्यादा अच्छे से चलाने का, सुपर बाइक टाइप से शौक़ नहीं होता है, वो लोग ऐसी बाइक खरीदते हैं। सो हमारे पास है स्प्लेंडर प्लस और दूसरी है टीवीएस की रेडियन। बहुत ही बेहतरीन बाइक हैं अपने अपने सेगमेंट में दोनों। ये आती है 110 सीसी के साथ और ये आती है 97.4 सीसी के साथ। तो अराउंड 10 से 12 सीसी का डिफरेंस है दोनों में। और अगर प्राइस की बात करते हैं तो ये 61,000 में आपको मिल जाएगी। थोड़ा अप डाउन प्राइस हो सकता है, ऑन रोड प्राइस है ये लखनऊ का, बाकी अलग अलग जगह पे अलग अलग डिफरेंट प्राइस होते हैं, थोड़े बहुत चेंज आते ही हैं। और ये आती है 67,500। अगर हम माइलेज की बात करें तो हमारी स्प्लेंडर प्लस अराउंड 60 का माइलेज देती है। मैंने माइलेज टेस्ट इसका कर रखा है ऑलरेडी, मेरे चैनल पे है, आई कार्ड में उसका लिंक दे दे रहा हूँ, जिन्होंने नहीं देखा वो देख सकते हैं। और रेडियन की बात करें तो इसके जो ओनर है उनसे मैंने पूछा तो ये भी अराउंड 55 to 60 का माइलेज सिटी में दे देती है। सो माइलेज भी ऑलमोस्ट सेम है। बस आज हम इनकी परफॉर्मेंस टेस्ट लेने वाले हैं और देखने वाले हैं कि दोनों बाइकों में फास्ट कौन सी है, मतलब एक एक्सेलरेशन और टॉप एंड किसका ज़्यादा बेटर है। तो वीडियो शुरू करते हैं। Your relationships are never meant to last. All the feelings that we shared are in the past. Your relationships are never meant to last. It might take some time, but I'll be alright. I'm moving on, moving on. I know. सो आज है हमारे साथ पप्पन पिल्लो, इनका वेट है 56 किलो। तो आज देखते हैं ये क्या स्प्लेंडर प्लस लेके मेरी रेडियन को हरा पाते हैं या नहीं हरा पाते हैं। इनको स्प्लेंडर प्लस का बहुत ही जुनून है। ओहो, व्हीली मार के लॉन्चिंग की है भाई साहब ने, लेकिन अपन भी कुछ कम नहीं है। अरे पिकअप इनिशियल ज़्यादा है यार, थोड़ा सा। इनिशियल ज़्यादा है बट टॉप एंड मुझे लग रहा है मैं पिछाड़ सकता हूँ। देखते हैं क्या होता है। बहुत ही धुआंधार परफॉर्मेंस है। और मुझे लग रहा है सिर्फ वेट की वजह से ये बंदा आगे है, अदरवाइज ये पीछे होता। सिर्फ वेट का डिफरेंस आ रहा है तो रोक लेते हैं गाड़ी। सो आप लोगों ने देखा कि ये भाई साहब मुझसे आगे थे और उसका वजह सिर्फ एक है, क्योंकि इनका नाम है पप्पन पिल्लो, वरना मैं इनको क्रॉस कर जाता। अगर आप लोग नहीं मानते हो कि ऐसा होता तो अभी मैं राइडर स्विच करूंगा और राइडर चेंज करूंगा, ऑलमोस्ट मेरे वेट के राइडर को बैठाऊंगा और फिर आप लोग देख लोगे खुद ही। सो यहाँ हमने एक राइडर चेंज कर दिया है। पहले मैं पप्पन पिल्लो भाई साहब के साथ कर रहा था, अभी साहित्य हैं जिनका ऑलमोस्ट वेट मेरे सिमिलर है, क्योंकि 70 के आसपास इनका वेट है और मेरा 74-75 ऐसे है। सो अभी देख लेते हैं, इस बार असर आना चाहिए। अभी भी इस पे वेट ज़्यादा है बट ये 110 सीसी है, तो एग्जैक्ट रिजल्ट के लिए हमें राइडर सेम चाहिए था, सेम वेट का चाहिए था, तो हमने ले लिया। अब देखते हैं क्या होता है।
ये मेरे बगल में है। एकदम बगल में है और थोड़ा सा आगे निकला। बीच का पंच जो है वो स्प्लेंडर का अच्छा है, मुझे ऐसा फील हुआ जब मैं चला रहा था तो भी, जब ये चला रहा है तो भी। और ज़्यादा आगे निकल गया यार ये तो, ऐसा कैसे हो सकता है। रेडियन को कम मत समझो भाइयों, रेडियन भी बहुत ही बेहतरीन है। और स्लिप स्ट्रीमिंग करता हूँ मैं थोड़ा सा, मज़ा आएगी। अभी भी ऑलमोस्ट सेम रिजल्ट है। यही रिजल्ट है फ्यूज के साथ, यही रिजल्ट है इसके साथ। ये क्या हुआ, मैं आगे क्यों नहीं निकल पा रहा हूँ। तो मुझे नहीं लगता मैं आगे निकल पाऊंगा, रोक लेते हैं। वो बंदा चला जा रहा है, चला जा रहा है, चला जा रहा है। भाई मेरे रोक ले, भाई रोक ले। अबे तू जीत गया, रोक ले। राइडर स्विच हो गए, चले। हाँ और ये मैं निकल गया। साहित्य मेरे पीछे है, शीशे में देख लो, दिख रहा हो तो। लगातार आ रहा है बंदा, लेकिन जब गड्डी, अरे स्प्लेंडर से आगे निकल गया। अरे ये कैसे, अरे निकल गया यार, फिर से निकल गया। ये तो हराएगा मुझे 110 सीसी की गाड़ी लेके, बट मैं भी हार नहीं मानूंगा, अपने को जीतना है। क्या हाल है चचा, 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 ये हो, क्या बात है। ऐसी रेस आपने कभी नहीं देखी होगी जिसमें 100 सीसी 110 सीसी को ऐसी बेहतरीन टक्कर दे रही है और एकदम धुआंधार मजेदार परफॉर्मेंस। क्या बात है। बहुत ही बेहतरीन। क्या बात है, मजा आ रहा है। ये 97 सीसी ने तो दिल जीत लिया, पैसा ज्यादा ले लिया लेकिन दिल जीत लिया। बहुत मजेदार रेस की समाप्ति। मजा आया लगाने का, अपना ही मजा है भाई। तो थोड़ा सा वेट का डिफरेंस जो था वो यहाँ पे मैनेज हो गया, मतलब स्प्लेंडर में पावर ज़्यादा है थोड़ी सी, ऐसा लगता है, मतलब है ज़्यादा यार टॉप एंड, लेकिन फिर भी देखा बहुत मज़ेदार रेस थी।
सो अभी आपने परफॉर्मेंस टेस्ट देखा और रेडियन की जो परफॉर्मेंस थी वाकई काबिल तारीफ़ थी। काफ़ी अच्छा परफॉर्म किया, मतलब सस्ते में आपको 110 सीसी की बाइक मिल रही है और स्प्लेंडर में आपको थोड़ा ज़्यादा अमाउंट देना पड़ेगा, और सीसी की बात करें तो सिर्फ 97.4 सीसी की बाइक मिलेगी। सेकंड चीज़ जो मुझे इसकी बहुत अच्छी लगी वो इसका एग्जॉस्ट साउंड है, वो मैं आपको सुना देता हूँ। इसका एग्जॉस्ट साउंड मुझे स्प्लेंडर से ज़्यादा अच्छा लगा। तो ये था रेडियन का एग्जॉस्ट साउंड। अभी आप स्प्लेंडर का एग्जॉस्ट साउंड सुन लो। तो दोनों के अगर एग्जॉस्ट साउंड के कंपैरिजन हम करते हैं तो मुझे रेडियन का साउंड ज़्यादा अच्छा लग रहा है, थोड़ा बेसफुल साउंड है और मतलब इस सीसी के हिसाब से काफ़ी अच्छा साउंड दे रखा है इन्होंने। तो दोनों बाइक अपनी जगह बहुत ही बेहतरीन है और रेडियन को ऑलमोस्ट 1.5 साल कंप्लीट हो चुके हैं, 25,000 किलोमीटर कंप्लीट कर चुकी है। और इसके ओनरशिप रिव्यू की अगर हम बात करें तो बाइक में अभी तक कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। जिनकी बाइक है उन्होंने बताया कि उन्होंने लॉन्ग मतलब 750 किलोमीटर की लगातार जर्नी भी की इस पर और अभी तक बाइक बिल्कुल परफेक्ट चल रही है, कोई भी प्रॉब्लम फेस करने को नहीं मिली है। सस्ते में बहुत ही अच्छा ऑप्शन है और ये फरवरी में आई है मेरे ही सामने, तो फरवरी से अभी तक इसमें भी कोई प्रॉब्लम नहीं आई है। बाइक की परफॉर्मेंस भी अच्छी है बट थोड़ा सा कॉस्टली है, और कॉस्टली इस वजह से है क्योंकि माइलेज कवर कर लेता है, तो इतना पैसा आप दे सकते हैं अगर आपको ज़्यादा माइलेज चाहिए। सो आई होप ये कंपैरिजन टेस्ट आपको पसंद आया है। बिल्कुल पसंद आया होगा तो लाइक करो तुरंत, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लो और फॉलो करो अपने भाई को इंस्टाग्राम पे, वहाँ भी अच्छे अच्छे पोस्ट आते हैं तो जल्दी से वहाँ फॉलो कर लो और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय।